सो आज से हम कुछ दिनों तक करने वाले फूड्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। एंड आज का जो अल्फाबेट है वो है ABCD और A फॉर मैंने सबसे पहले लिया था मेरी फेवरेट आलू टिक्की बर्गर। वैसे आप में से कितने लोगों को मैकडॉनल्ड्स का आलू टिक्की बर्गर पसंद है, कमेंट में रेड हार्ट देना। उसके बाद मैंने B फॉर ले लिया था ब्लूबेरी बबल टी और ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था यार, मुझे तो काफ़ी पसंद आया ये ब्लूबेरी बबल टी। इसके बाद मुझे C फॉर कुछ खाना था तो मैंने C फॉर खा लिया था चिकन डिमसम, KFC का चिकन डिमसम। और ये मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, डिमसम नाम का तो कोई चीज़ था नहीं, पॉपकॉर्न का ये बिग वर्जन आप बोल सकते हो इसे। एंड D फॉर मैंने खाया था डोसा। वैसे मैं नेक्स्ट अल्फाबेटिकल ऑर्डर में क्या क्या खाऊं मुझे कमेंट करके ज़रूर से बता देना। और अगर आप भी मेरी तरह डोसा लवर हो तो कमेंट में रेड हार्ट दे देना। अच्छी लगी वीडियो लाइक कर देना और ऐसी ही वीडियो के लिए जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।